हड्डियों से आती है कट-कट की आवाज़। ये 3 चीज़ें खाएं, तुरंत मिलेगी राहत। मेथी दाने। मेथी दाने का सेवन हड्डियों के लिए फायदेमंद होगा। इसके लिए रात को आधा चम्मच मेथी दाने पानी में भिगो दें। फिर सुबह मेथी दानों को चबा-चबा कर खाएं, साथ ही इसके पानी को भी पी लें। नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों की आवाज़ आना बंद होने में मदद मिलेगी। दूध पिएं। हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आने का मतलब ये भी हो सकता है कि उनमें लुब्रिकेंट की कमी हो गई हो। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ-साथ यह समस्या बढ़ने लगती है, इसलिए शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम देना बहुत ज़रूरी है। कैल्शियम के अन्य स्रोत लेने के अलावा भरपूर दूध पिएं। गुड़ और चना खाएं। भुने चने के साथ गुड़ का सेवन भी शरीर के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। भुने हुए चने में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दिन में एक बार गुड़ और भुने हुए चने जरूर खाएं। इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी और कट-कट की आवाज़ आना भी बंद हो जाएगी।